आज मैं आपके साथ स्किन पे जिते भी दाग दबे हैं पिंपल हैं आकने हैं सन डामेज से आपकी स्किन डामेज हो चुकिए तो उसके लिए मैं आपके साथ रेमेडी शेयर करूंगे बहुत ही जादा एजी है और एफेक्टिव भी है तो बिना कुछ देरी के चला हम वीडि होता है समर्स है तो डेफिनेटली आपके घर पे होगा ही होगा तो यह दोनों चीजों का अच्छे से हमें यूज करना है हमारी संटन को रिमूज करने के लिए अगने पिंपल दाग दबे को रिमूज करने के लिए यह रेमेडी बहुत बढ़िया तरीके से काम करती है तो कि अगरिया अप्लाइव करनी की बारी तो अप्लाइव करने से पहले मैं एक शोर आपका पिस क्लीन होना चाहिए फिर यह आप कोई भी फेस पैक अपने प्लाइव करें ठीके अगर लेमन जिससे आपको अगर एडिडेशन होता है तो तो उसको स्किप कर करकर आप जस दही अपने face पे apply कर सकते हो और past test ज़रूर करना कोई भी screen type हो past test ज़रूर करें उसके बाद अपने face पे यह face mask apply करें चले जब तक मैं face पे apply कर रही हूं face mask तब तक मैं आपको इसके benefits बता देती हूं दही हमारे face पे होने वाले acne pimples को prevent करता है दाग दबय को remove करता है और दही हमारे face पे जिते भी open large post होंगे उनको small करने में उनको shrink करने में हमारी help करता है दूप से होने वाली sun damage चे हमारी skin को prevent करता है हमारी skin tone को improve करता है और साथ ही हमारी skin को बहुत soft शपल बनाने में हमारी help करता है निमू के regular use चे हमारी skin पे चिते भी दाग दब्बे होंगे वो lighten up होने में हमारी help करता है Ted skin cells को remove करने में हमारी help करता है ये remedy आप alternate days पे यूज़ कर सकते हो, इसके बहुत amazingly results है, आपकी skin में glow आना start होगा और आपका जितना भी sun tan होगा, sun damage अपकी skin कराब होई हो चुकी, वो भी ठीक होने में, repair होने में आपकी help करेगा एसे और भी छोटी-छोटी वीडियो देखने के लिए, remedies देखने के लिए, मेरे चैनल को subscribe करना ना भूले already मैंने मेरे चैनल पे बहुत सारे वीडियो अपलोड किये, तो वो भी check out करना सारे links description box में है I hope यह हमरे मेरे अपको अच्छी लगी हो, अगर लगी हो तो प्लीज मेरे वीडियो को like करना, share करना, subscribe करना ना भूले ऐसे ही छोटी-छोटी वीडियो को साथ मैं next वीडियो में मिलती हूँ, till then take care, bye bye